कैमल। क्या दी मैं स्मॉल? कैमल। क्या पढ़ रहे हैं हम? एनिमल्स नेम। ये क्या है? हॉर्स। बफेलो। वेरी गुड। डोंकी। काओ। ओक्स। क्या है ये विराट? ओक्स। ओक्स के बाद ये क्या है? कैट। रैबिट। डॉग। वेरी गुड। ये क्या है एनिमल्स नेम में? वाइल्ड एनिमल्स। जिराफ। वेरी गुड युविका। एलिफेंट। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे भाविका। टाइगर। राइनो। लॉयन। क्या नाम है इसका?